4 तक पहुंचते हैं। नहीं, खेल थोड़ी ना रहे हैं आप, अब खिलवाड़ कर रहे हैं। गेंदबाज से भी उनकी भावना। ये पार्टनरशिप 158 रन की हो चुकी है अभी 94 गेंदों में, और रिंकू सिंह ने भी बहुत ही सुलझी हुई यहाँ पर पारी खेली है। कंट्रोल एग्रेशन, एक और यहाँ पर बड़ा शॉट, 6 रन। वहां पीछे नेशनल क्रिकेट एकेडमी का छोटा ग्राउंड है, ऑलमोस्ट गेंद वहां पहुंचा दी थी रोहित शर्मा ने। गगनचुंबी छक्का है, नो बॉल है। आप अक्सर देखते हो गेंदबाजों से होते हुए, ये भी 6 रन लीजिए आप इसके ऊपर। बढ़िया टाइमिंग, बहुत बढ़िया शॉट। अभी भी 4 गेंदें बची हैं। अच्छी गेंद, बहुत बढ़िया यॉर्कर ये। 100 में से 100 स्ट्राइक रोटेशन। बड़ा छोटा सा मैदान है ये, 6 के साथ 200 के बाद 22 पे 2 जो था वो 52 गेंदों में आया। ये भी क्राउड से मंगवा लीजिए, दर्शकों को फील्डर में करनी बहुत मिली। आखिरी गेंद गई है, कौन है? एक और 6 है, सारे के सारे 6 है। 5 छक्के, 1 चौका, 36 रन का 20वां ओवर।